हेलो दोस्तों, चलिए आज की वीडियो में हम देखते हैं कि पैटी बर्गर कैसे बनता है। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी करें ताकि आपके पास अच्छी अच्छी खानों की वीडियो आती रहे और आप अच्छे अच्छे खाने इंजॉय करते रहें। और कमेंट्स करके बताएं कि कौन कौन कहाँ कहाँ से ये वीडियो देख रहा है। चलिए लास्ट तक देखते हैं कि पैटी बर्गर क्विक सा कैसे बन जाता है। बाय बाय दोस्तों, पैटी बर्गर रेडी हो गया है। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ।